और चलिए अब हिमाचल से जुड़ी बड़ी जानकारी आपको दे दे। बड़ी खबर मिल रही है हिमाचल प्रदेश से जुड़ी, सीधा उसका रुख करते हैं। हिमाचल में मौसम का मिजाज जो है वो बदलता हुआ नजर आएगा अगले दिनों में। आपको बता दें कि मौसम विभाग की तरफ से येलो अलर्ट जारी कर दिया गया है, पूर्वानुमान जताया गया है बारिश का, और 10 जिलों में बुधवार से बारिश का अलर्ट है। इस वक्त की बेहद बड़ी और अहम जानकारी, 10 जिलों में आज से भारी बारिश का अलर्ट है। मैदानी मध्य ऊंचाई वाले इलाकों में जो है बारिश होगी। किन्नौर, लाहौल स्पीति में भी सामान्य बारिश के आसार हैं। तो मौसम विभाग की तरफ से अलर्ट जारी किया गया है। हिमाचल में मौसम अपना मिजाज बदलने वाला है और लगातार बीते दिनों से हम देख रहे हैं कि हिमाचल प्रदेश में मौसम विभाग की तरफ से पूर्वानुमान जताया जा रहा है और अब एक बार फिर से येलो अलर्ट जारी कर दिया गया है। 10 जिलों में बारिश का अलर्ट है। जी हां, आज से बारिश का अलर्ट। हिमाचल प्रदेश के 10 जिलों में मैदानी मध्य ऊंचाई वाले इलाकों में बारिश होगी। तस्वीर आपको दिखा रहे हैं, देखिए। किन्नौर, लाहौल स्पीति में भी सामान्य बारिश के आसार हैं। तो मौसम विभाग की तरफ से जो पूर्वानुमान जताया गया है वो आपको बता रहे हैं। हिमाचल में एक बार फिर से मौसम अपना मिजाज बदल सकता है। और चलिए